हेलो फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुचंती ओडिया शक्ति टीवी चलंतु जानि नबा आज दिनर 20टी बड़ गुरुत्वपूर्ण लेटेस्ट न्यूज अपडेट आज बड़ खबर जानिबे चाषी भाई को मिला कालिया योजनार 2000 टंका आपण को मिलिबो कि नाही जानि नियंतु ताहा सहित अन्य खबर जानिबे पुणी सस्ता हला मद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बड़ घोषणा नवीन पट्टनायक देले बड़ अपडेट से आपण को अनुरोध वीडियोटी 13 रु 14 मिनट जाए देखिए जहाद्वारा देश विदेश आरंभ करी ओडिशार समस्त लेटेस्ट न्यूज अपडेट जानीपारे आपण को भल पाइबा देबे वीडियो को लाइक करेंगे तले थिबा लाल कलर बटन टी टच करी सब्सक्राइब करी पाखे बेल बटन टी टच करी ऑल नोटिफिकेशन ओके कर रखिए जहाद्वारा राजनीति ठू आरंभ करी क्रिकेट सबु खबर जानीपारे आज परवर्ती खबर ओडिशार सबु विधायकंकर हब कोरोना टेस्ट सूचना अनुसार बजेट अधिवेशन पूर्व विधायकंकर हब कोविड टेस्ट आसंता फेब्रुआरी 15 रु 17 तारीख पर्यंत विधानसभा परिसर रे कोविड टेस्ट करा जिवो। एही टेस्ट रे विधायक मानक सहित सेमानकर सुरक्षाकर्मी ड्राइवर माने सामिल हेबे बोली सूचना मिली। जीरो परवर्ती खबर बाण कारखाना रे निया लगी 11 जनकर मृत्यु दुख प्रकाश कले नवीन पट्टनायक सूचना अनुसार तमिलनाडु रे भयंकर अग्निकांड घटी एक बाण तैयारी कारखाना रे निया लगी 11 जन मृत्युवरण करथिबा बेले 36 जन आहत होइचंती। एही घटना रे दुख प्रकाश करिसेंती ओडिशार माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक मृतकों परिवार प्रति समवेदना जणाइबा सह आहतों आशु आरोग्य कामना करिथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर भुवनेश्वर पाटना को उड़िबो इंडिगो विमान सूचना अनुसार देशर प्रमुख घरोई विमान सेवा कंपनी इंडिगो आसंता मार्च 28 रु 22 टी नुआ रूट रे फ्लाइट चलाचल करिबो बोली घोषणा करिछि। एही 22टी नुआ रूट मध्य भुवनेश्वर पाटना रूट मध्य रही फल भुवनेश्वर रु पाटना को विमान चलाचल आरंभ होबो बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर देशर प्रथम सीएनजी ट्रैक्टर हेला शुभारंभ सूचना अनुसार केंद्र मंत्री नितिन गडकरी और केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान देशर प्रथम सीएनजी ट्रैक्टर शुभारंभ करिसेंती। सरकार अनुजाई जार इंधन खर्च रे वार्षिक प्राय 1 लाख टंका संचय करा जाई परिबो। प्रचलित नूतन ट्रैक्टर को डीजेल रु सीएनजी रे परिणत करा जिवो बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर रथ यात्रा पाई पुरी गला प्रथम रथ काठ सूचना अनुसार चलित वर्ष पुरी रथ यात्रा लगी नयागढ़ दसपल्ला वनांचल पुरी को प्रथम रथ काठ जाइछि। दसपल्ला वनांचल पोखरी गोछा जंगल 2 ट्रिप काठ संग्रह करा जाई पुरी पठा जाइथिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर परी हत्याकांड घटना कोर्ट रे हाजर हेला अभियुक्त सूचना अनुसार नयागढ़ बहुत चर्चित परी हत्याकांड घटना रे नयागढ़ चिल्ड्रेन्स कोर्ट रे हाजर होइछि नाबालक अभियुक्त एसआईट पूर्व आवेदन आधार रे अभियुक्त नाबालकर एलवीए टेस्ट पाई फेब्रुआरी 19 तारीख रे परवर्ती शुणाणी हबो बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर एबे 3 एसी कोच रे 72 स्थान रे रहिबो 83 सीटी सूचना अनुसार भारतीय रेलवे रे आउ एक ऐतिहासिक परिवर्तन हबाकू जाउछि। 3 एसी कोच रे यात्रा करिबा एबे आहुरी सुविधाजनक और सस्ता होई जिवो कारण एणिकी 3 एसी कोच रे 72 स्थान रे 83 सीट रहिबो बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर रेकर्ड भांगिला तैल दर क्रमागत चतुर्थ दिन बढ़िला दाम सूचना अनुसार दिन को दिन देश ठू आरंभ करी ओडिशा रे पेट्रोल डीजेल दर महंगा होबार लागिछि कारण ओडिशा रे पेट्रोल लिटर पिछा 29 पैसा डीजेल लिटर पिछा 38 पैसा महंगा होइछि। फल ओडिशा रे पेट्रोल लिटर 88 टंका 83 पैसा रे पहुंचतिबा बेले डीजेल लिटर पिछा दर 85 टंका 40 पैसा रे पहुंचतिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर नंदनकानन रे आरंभ होला टॉय ट्रेन सेवा सूचना अनुसार नंदनकानन रे पर्यटक मानक लागि टॉय ट्रेन सेवा पुनः आरंभ होइछि जहा एबे नंदनकानन प्राणी उद्यानर अन्यतम
आकर्षण पलटिछि टय ट्रेन सेवा ପାଇଁ 80 टंका टिकट रही खास करी वयस्क एवं दिव्यांगों ପାଇଁ ଏହା बेस सहायक हब बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर एकाम्र क्षेत्रରୁ बाइल प्रत्याहार कर कहले नवीन पट्टनायक। सूचना अनुसार एकाम्र क्षेत्रରୁ बाइल प्रत्याहार ପାଇଁ ट्वीट कले माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। केंद्र सरकार प्रस्तावित बाइल को तुरंत प्रत्याहार करंतु। केंद्र आगरे एही प्रसंग उठेबाकू सबु ओडिया सांसद को अपील करिसेंती मुख्यमंत्री बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर 6.4% बढ़ी पारे देश में हाराहारी वेतन। सूचना अनुसार वर्ष 2021 भारत में काम करुथिबा व्यक्ति विशेषक हाराहारी वेतन 6.4% बढ़िबा नहीं आकलन करा जायछि। 2020 रे वेतन वृद्धि 5.9% थिला किंतु चलित वर्ष वृद्धि हबो बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर फेक न्यूज प्रसंग रे ट्विटर और केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट को नोटिस। सूचना अनुसार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रे प्रचार होउथिबा फेक न्यूज घृणार मेसेज देशद्रोह और अश्लील कमेंट को रोकिबा पाई उपयुक्त व्यवस्था करने को होइथिबा आवेदनर शुणाणी करिसेंती सुप्रीम कोर्ट। कोर्ट एहार शुणाणी करी केंद्र सरकार और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर को नोटिस जारी करिसेंती कारण ट्विटर और फेक न्यूज जो देश में आंदोलन और हिंसाकांड बढ़ुथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर मोदी को का पुरुष कहले राहुल गांधी कहीं चाइना को भारतर जमी दिगला। सूचना अनुसार कांग्रेस सांसद राहुल गांधी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चाइना सीमा विवाद प्रसंग में का पुरुष कही समालोचना करिसेंती। चाइना आगरे छिड़ा हबाकू मोदी को साहस नथिबा मध्य से कहिसेंती। ताहा सहित कहिसेंती जे चाइना को मोदी सरकार डरुचंती कारण मोदी जने का पुरुष और भीरू जी चाइना घरे छिड़ा हबार दंभ रखी नाहांती बोली राहुल गांधी नरेंद्र मोदी को टार्गेट करिथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर कालिया योजना रे 53 लाख चाषी बैंक खाता को 2000 पठाइले नवीन पट्टनायक। सूचना अनुसार चाषी पाइले कालिया योजनार सहायता। मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया 53 लाख रु अधिक चाषी को 2000 टंका लेखाए आर्थिक सहायता प्रदान करिसेंती। समुदाय 1272 कोटी रु अधिक टंका प्रदान करा जायछि। एही टंका चाषी मानक बैंक खाता को सीधा सड़क ट्रांसफर मध्य करा जायछि। जदि आपण कालिया योजना टंका पाइछति कि नाही फीडबैक निश्चय देबे कारण काली संध्या बेले रे मुख्यमंत्री 53 लाख चाषी को 2000 टंका आर्थिक सहायता प्रदान करिसेंती। एथिरे ओडिशार समस्त क्षुद्र नाम मात्र चाषी भूमिहीन चाषी को मध्य टंका प्रदान करा जायथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर 12 दिन में 4 हाथी मृत्युवरण कलेणी। सूचना अनुसार विपद रे गजराज गड़ुची गोटिए पर गोटिए मुंड। कलाहांडी कर्लापाट अभयारण्य रे गत 12 दिन मध्य एभली 4 हाथींकर मृत्यु होईछि। मृत्युवरण करथिबा 4टी जाक माई हाथी बोली जना पड़िछि। आज परवर्ती खबर ओडिशा पुणी आज 71 जन कोरोना आक्रांत आरोग्य लाभ करी घर को फेरिचंती। एहाको मिसई ओडिशा रे मोट सुस्थ संख्या 3,33,351 पहुंचीथिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर चिटफंड ठकई रोज भ्याली अधिकारी को 7 वर्ष जेल हैला। सूचना अनुसार बहुत चर्चित चिटफंड दुर्नीति घटना रे कोलकातार गोटे कोर्ट रोज भ्याली कंपानी जड़े अधिकारी को 7 वर्ष जेल दंडादेश शुणाई सूचना मिली। आज परवर्ती खबर बाण कारखाना मृत्युवरण करथिबा परिवार वर्गों पई आर्थिक सहायता प्रदान कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। सूचना अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मृतकों परिवार लगी 2 लाख और गुरुतर आहतों लगी 50,000 टंका लेखाए सहायता प्रदान पाई घोषणा करिसेंती कारण तमिलनाडु रे भयावह अग्निकांड लगी 11 जन मृत्युवरण करथिबा बेले 36 जन गुरुतर आहत होइतिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर लोकों पत्थर माड़े 7 पुलिस कनेस्टेबल और ऑफिसर गुरुतर आहत। सूचना अनुसार बालेश्वर सोरमंगलपुर रास्ता अंगुली छक निकट रे दुर्घटना पर
तातिले लोके उत्त्यक्त लोके रास्ता रोको करने सह पुलिस उपरकू ढेला पथर माड़ करिसेंती। पथर माड़े 7 जन पुलिस कनेस्टेबल और ऑफिसर गुरुतर भावे आहत होई डाक्तरखाना रे चिकित्सित होथिबार सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर, राम मंदिर निर्माण पाई देशवासी दान गोटे मासरे ट्रस्टर खाता को आसीची 1000 कोटी। सेपटे दान अर्थ हिसाब रे नाही तालमेल बोली सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर, भालेंटाइन सप्ताह रे बोका बनाउचंती ठक, ज्वेलरी गिफ्ट नारे ठकई आरंभ। सूचना अनुसार भालेंटाइन सप्ताह आसवा सह बढ़ी ऑनलाइन ठकई। लुटरा ठकई पाई ईमेल को करुचंती माध्यम सोशल मीडिया व्हाट्सएप एवं मेसेंजर भली इंस्टाग्राम मेसेंजिंग प्लेटफॉर्म रे लोकों को बोका बनाउचंती। गिफ्ट देवा नाम रे लोकों ठारू टंका हड़प करुथिबार सूचना मिली। सेथिपाई आपण निश्चय सतर्क रहिबे, कारण भालेंटाइन वीक चलथिबा बेले एणिकी ठक माने आपण को विभिन्न प्रकार गिफ्ट देवा को कही आपण को बैंक अकाउंट रु टंका लुटि नेबे बोली सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर, ममता बनर्जी को बड़ झटका। सूचना अनुसार तृणमूल कांग्रेस रु राज्यसभा सांसद और पूर्वतन केंद्र मंत्री दिनेश त्रिवेदी राज्यसभा बजेट उपरे चर्चा करने समय इस्तीफा देथिबार सूचना मिली। से आगामी किछि दिन मध्य बीजेपी रे सामिल हेबे बोली खबर आसीची। परवर्ती खबर, बरगढ़ पद्मपुर रे चाषी धारणा। सूचना अनुसार भूली कले प्रतिश्रुति, 10 दिन भितर समस्त धान मंडी उठैबा पाई प्रतिश्रुति देइथिले, तथापि उठिला नाही धान। फल बरगढ़ जिला पद्मपुर उपखंड राजबड़म्बेश्वर कृषक संगठन पक्षर बाध्य होई उपजिलापाल कार्यालय सम्मुख में धान बस्ता रखी आंदोलन कर सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर, ओडिशा सीमांत आंध्रर दादागिरी नजर रे रायगड़ा जिलार उपांत गाँ। सूचना अनुसार एबे आंध्र नजर रायगड़ा जिलार उपांत गाँ रे आंध्र सीमा को लगी रही। रायगड़ा जिलार 61टी ग्राम यार भौगोलिक स्थितिर सुजोग नेबाकू पछौना ही आंध्र प्रदेश। एथिपाई दायी किए, कारण आंध्र प्रदेश ओडिशा सीमांतवासी थिबा लोक मानकू राशन कार्ड ठू आरंभ करी सबकिछि मेडिकल सुविधा जोगाउथिबा बेले ओडिशा सीमांतवासी माने आंध्र रे भोट देबाकू राज्य होउचंती। सेथिपाई ओडिशा सरकार ओडिशार सीमांतवर्ती गाँर उन्नति और विकास पाई अधिक कार्यक्रम करने दरकार बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर, सस्ता हैला मद। सूचना अनुसार कोरोना पाई मद उपरे 25% अबकारी टिकस लागू करा जायथिला, किंतु एबे राज्य सरकार यहाको प्रत्याहार करि नैचंती। कोरोना स्थिति को मुकाबिला पाई एही अतिरिक्त टिकस लागू करा जायथिला। फलरे धीरे धीरे राज्य रे परिस्थिति स्वाभाविक होइछि। सेथिपाई आसाम सरकार मद उपरु 25% टिकस को हटाई देइचंती। फलरे आसाम रे मद सस्ता होइथिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर, बैंक कर्मचारी पाई खुशी खबर, मार्च रु बढ़िबो दरमा टंका। सूचना अनुसार सरकारी बैंक रे काम करुथिबा कर्मचारी पाई खुशी खबर, सेमानक दरमा बढ़िबा को जाउछि। सरकारी बैंक कर्मचारी महंगा भत्ता डीए रे 3.3% वृद्धि होइछि। फेब्रुआरी 2021 रु एप्रिल 2021 पर्यंत यह वृद्धि होइछि। इंडियन बैंक एसोसिएशन एने आदेशनामा जारी करिछि। कहबाकू गले सरकार आसंता मार्च मासरू समस्त बैंक कर्मचारी दरमा वृद्धि करिवे बोली सूचना मिली। न्यूज़ टी संपूर्ण देखिथिबारु आपनको अशेष अशेष धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी समस्त ओडिशावासी को शेयर करंतु, समस्ते आज दिनर सबु खबर जानि पारिबे।